गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिजॉर्डर और आमे ताको लैरिंगोफैरिंजियल रिफ्लक्स बोली कहू। कौन हुए कि जो मानकर एसिडिटी थाए कौन हुए ना रिफ्लक्स हुए। रिफ्लक्स हेले एसिड रिफ्लक्स हुए जोटा कि फायरिंग्स रे गोटे एलर्जेन भाया फीचरटे हुए माने फायरिंग्सटा रिएक्ट करे टू द कंटिन्यूअस इरप्शन ऑफ द एसिड कंटेंट्स फ्रॉम द स्टोमक टू द फायरिंग्स। तो ताको आमे लैरिंगोफैरिंजियल रिफ्लक्स बोली कहू। सेथिरे कौन हुए फायरिंग्स रिएक्ट्स टू द एसिड रिफ्लक्स से भी खंडिकाश हो पार। तेणु आपण जदि खंडिकाश हवा आरंभ हुए दुईटा जिनस को केयरफुल रहिबे जे आपण को रिफ्लक्स इसोफेजाइटिस बा लैरिंगोफैरिंजियल रिफ्लक्स होनी तो खाद्य उपरे ध्यान देवे देखिए जमती एसिडिटी बारंबार न हुए। एवं मेन कथा है राति रे डिनर खाइबा और सोइबा मझिरे गिव ए गुड गैप लाइक एटलिस्ट 2.5 to 3 hours ताले रिफ्लक्स कम हम।